A very good morning to all my dear students. In this video, I will be teaching you a new topic that is in teachers. But before we start this topic, let's test your knowledge. Zero can be represented on number line, right? Then zero is positive integer hai ya negative integer? Okay, tell me the smallest positive integer. Name the largest negative integer. Can these integers be written in the form of decimals? So many questions. It's okay if you don't know the answer. Watch this video till the end to get all your answers. So let's start. Integers. What do you understand by integer? What is an integer? An integer is a positive or negative number which also includes number 0. Integers mein beta sare positive numbers, sare negative numbers aur saath hi saath hamara number ek 0 bhi involve hota hai. They all are denoted by Z. The integers are denoted by Z. The examples of integers are -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3. All the whole numbers start from 0 and it goes till infinite. Ye sare hamare positive integers hain. 100, 200, 500, 19,000. Ye sare hamare positive integers hain. Whereas negative integers goes from -1 se lekar minus infinite. -99, -1000, ये सारे हमारे negative integers हैं. Now let's see how they are represented on number line. At the center we have 0. 0 ना ही positive integer है और ना ही वो negative integer है. 0 हमारा एक real unique number है. Towards the right side of 0, ये सारे numbers increasing order में हैं. ये सब increase होते जाएंगे till infinite. जो green से mark हो रखे हैं, they are known as positive integers. And towards the left side of 0, हमारे ये सारे numbers छोटे होते जा रहे हैं. Right? And the numbers which are marked with red color, they all are negative integers. Now, what is the smallest positive integer? The smallest positive integer. Positive integers green se mark hai. The smallest positive, hum 0 to bol nahi sakte because 0 is neither positive nor negative. To hamara 1 jo hai, sabse smallest hai, positive integer. Whereas, -1 is the largest negative integer. Hum isko largest kyun bol rahe hai? -1 to chota hota hai. 4, 5, 6 ke comparatively. लेकिन मैंने आपको बताया जो हमारे numbers left side में जा रहे हैं वो सब छोटे होते जा रहे हैं. जितना number 0 से पास है negative side में वो उतना ही number बड़ा है. Then -1 number जो है वो बड़ा है as compared to other negative integers. The largest negative integer is -1. Now if I need to represent these integers in decimal form. Suppose number 44 likha hai. Right? This is an integer, positive integer. Ab mujhe isko decimal form mein dikhana hai. To bas mein iske aage 0 likh do. To ye ek integer hai. 0, it has no value. Right? Now for example 44.00. 100 ki form mein dikhana hai mujhe. Yahan pe decimal laga hai. It is an integer because 00 ki koi value nahi hai. Right? 44 के आगे हम 3 0 लगा दें तो हम 1000 को रिप्रेजेंट कर रहे हैं. राइट? लेकिन 0 हैज नो वैल्यू एंड स्टिल दिस नंबर इज इन डेसिमल फॉर्म. राइट? नाउ वी यूजुअली डू ऑपरेशंस ऑन नंबर्स. राइट? एडिशन, सबट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन. अगर हमारे नंबर्स इंटीजर्स के आगे कुछ साइंस लिखे हैं तब हमें ऑपरेशन कैसे परफॉर्म करना होता है, इन सब में आपको थोड़े बहुत इश्यूज होते हैं. राइट? तो नाउ लेट्स क्लियर इट आउट.
If two numbers are there, suppose A है एक number B है, right? उसमें आपका देखो साइन देखा करो, सबसे आगे दोनों नंबर से पहले कौन सा साइन लगाए। यहाँ पे अगर कोई साइन नहीं लिखा तो इसका मतलब है ये पॉजिटिव नंबर है, पॉजिटिव साइन है। बी से आगे भी प्लस साइन लिखा है, राइट? देन आपको ये याद रखना है, जब दोनों नंबर से आगे प्लस लिखा है देन ऑलवेज वी हैव टू डू एडिशन, इसमें एडिशन परफॉर्म होना है, राइट? फॉर एग्जाम्पल 4 + 5 इट विल इक्वल टू, जब हम इसको ऐड करेंगे तो क्या बनेगा, 9। समझ में आया? नाउ लेट सपोज एक नंबर से पहले माइनस साइन लगा है एंड दूसरे से भी पहले माइनस साइन लगा है, माइनस ए माइनस बी, तब क्या होगा, कौन सा एक्शन परफॉर्म होगा? तो माइनस माइनस, जब दोनों में माइनस माइनस है तब ऑपरेशन जो परफॉर्म होना है वो भी हमेशा एडिशन परफॉर्म होगा। फॉर एग्जाम्पल -4 - 3 This will be equal to -7। अब ये माइनस कैसे आया आगे, ये मैं आपको नेक्स्ट में बताऊंगी, ओके? अभी आप सिर्फ ऑपरेशन समझो कि एडिशन होना है या सब्ट्रैक्शन होना है। इसमें हमारा एडिशन होगा जब दोनों माइनस साइन लगा है आगे, राइट? अब सपोज करो एक नंबर से पहले माइनस है, जो पहला नंबर है उसके आगे माइनस है एंड जो दूसरा सेकंड नंबर है उसके आगे प्लस साइन लगा है, तो इसमें क्या होगा, माइनस प्लस जब ऑपरेशन होता है तो उसमें ऑलवेज सब्ट्रैक्शन परफॉर्म होता है, राइट? फॉर एग्जांपल -3 + 6 इसमें हम दोनों नंबर्स को सब्ट्रैक्शन करेंगे क्योंकि एक में माइनस है एक में प्लस है। नाउ नेक्स्ट लेट्स सी a - b। एक नंबर से पहले पॉजिटिव है, अनदर नंबर से पहले माइनस है। देखो बस पोजिशन साइंस की पोजिशन स्वैप हो गई है, बात तो एक ही कंसेप्ट हो रहा है, माइनस प्लस, राइट? तो जब माइनस प्लस प्लस माइनस कुछ भी दोनों में से लिखा है तब हमेशा सब्ट्रैक्शन परफॉर्म होगा। समझ में आया? 3 - 4 - -1। अब ये माइनस कैसे आया, नाउ लेट्स स्टडी दिस थिंग, साइन रूल। इफ दोनों डिजिट्स लिखे हैं, फॉर एग्जाम्पल 4 + 3 4 + 3 में दोनों नंबर पॉजिटिव है, राइट? ये भी प्लस है, ये भी प्लस में है, तो अगर दोनों डिजिट से पहले प्लस साइन है तो इसमें हमें कौन सा एक्शन परफॉर्म, कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म होना है, एडिशन परफॉर्म होना है। तो हमने ऐड तो कर दिया, हमारा 7 आ गया, राइट? साइन कौन सा लगेगा, साइन कैसे बताता है बेटा, अगर प्लस प्लस है तो हमेशा प्लस साइन ही लगेगा, प्लस में पॉजिटिव में हमारा रिजल्ट आएगा। अगर दोनों डिजिट्स में माइनस साइन है, फॉर एग्जाम्पल -2 - 3 माइनस माइनस कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म होगा, एडिशन, इन दोनों में हमारा एडिशन परफॉर्म होगा, राइट? हम इसे प्लस करेंगे तो प्लस करके हमारा आया 5। लेकिन साइन कौन सा लगेगा, साइन हमारा लगेगा जब दोनों में माइनस माइनस है तो हमारा साइन लगेगा माइनस का। समझ में आया? ओके, नाउ लेट्स सी, जब एक नंबर बड़ा है और वो पॉजिटिव नंबर है उसके आगे आपका प्लस साइन लिखा है एंड दूसरा नंबर जो है आपका एडिशन परफॉर्म हो रहा है लेकिन छोटा नंबर है और उसके आगे आपका माइनस साइन लिखा है। सपोज एक में पॉजिटिव बिग नंबर है और एक में जो छोटा नंबर है वो नेगेटिव नंबर है, तब इसमें पहले तो एक्शन बताओ कौन सा परफॉर्म होगा। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, जब बॉड मास के अकॉर्डिंग ब्रैकेट से बाहर निकलेगा तो प्लस माइनस विल बिकम -3। प्लस माइनस माइनस होता है, हमने अभी ऑपरेशन में पढ़ा था, राइट? तो 4 - 3, अब ये 4 पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, ऑपरेशन कौन सा परफॉर्म होगा, प्लस माइनस माइनस परफॉर्म होगा, वेरी नाइस। तो 4 - 3 तो 1 होता है, साइन कौन सा लगेगा, साइन बेटा हमेशा बड़े वाले नंबर से अब मैच करेंगे, जब दो ऐसे अलग अलग ऑपरेशंस लिखे होते हैं, अलग अलग साइंस लिखे हैं उनके आगे, तब हम देखेंगे कौन सा नंबर बड़ा है। इसमें जो नंबर बड़ा होगा उसके आगे हम साइन मैच करेंगे कौन सा है, अगर साइन नेगेटिव है तो नेगेटिव में आंसर आएगा, अगर पॉजिटिव साइन है तो पॉजिटिव में आंसर आएगा। अभी यहाँ पे देखो एक्शन कौन सा परफॉर्म होना था, ऑपरेशन कौन सा परफॉर्म होना था, दैट वाज सब्ट्रैक्शन, लेकिन साइन हम बड़े के अकॉर्डिंग लगाएंगे तो साइन हमारा यहाँ पे प्लस साइन ही लगेगा, बिकॉज 4 इज बिगर एज कंपेयर टू 3। ओके,
Now let's see, जब हमारा एक पॉजिटिव नंबर जो है 3, वो छोटा हो कंपैरेटिवली टू द नेक्स्ट नंबर जो कि एक नेगेटिव नंबर है, फॉर एग्जांपल -5। अब क्या होगा इसमें? पहले ऑपरेशन देखो कौन सा होगा, यहाँ पे प्लस है यहाँ पे माइनस, तो माइनस होना है ना, प्लस माइनस मेक्स माइनस, तो हम माइनस करेंगे दोनों नंबर्स को, दैट इज 2। समझ आया? नाउ क्या यही आंसर है? नो, द आंसर इज नॉट करेक्ट। अब हमें अभी साइन भी तो मैच करना है। साइन देखो यहाँ पे प्लस का है, यहाँ पे माइनस का है, पर कौन सा बिगर नंबर है? हमारा 5 इज बिगर नंबर और उसके आगे साइन कौन सा लगा है? माइनस का, तो यहाँ पे भी हमारा आएगा माइनस। समझ में आया टीचर इसमें कैसे प्लस माइनस देखते हैं और साइन कैसे देखते हैं? वेरी नाइस। नाउ लेट्स सी, हम नंबर लाइन पे अगर हमें परफॉर्म करना होता है ये एडिशन सब्ट्रैक्शन, तो हम कैसे करते हैं? If we had a positive integer, अगर हम positive integer को add करने कर रहे हैं, जब भी addition perform होगा, तो हमेशा आप याद रखना हम towards right side जाएंगे, okay? For example, 6 + 3. अब हमारा ये 6 है and एक digit is 3. दोनों addition perform हो रहे हैं, इस वाले digit में 3 number जो है positive integer add हो रहा है, तो 6 number देखो हमारा यहाँ पे आता है number line पे, राइट right? ये हमारी लाइन है, नंबर लाइन, यहाँ पे हमारा 0 है, राइट? 1, 2, 3, 4 and so on till 6 आएगा यहाँ पे आपका, राइट? 6 में हमें 3 ऐड करना है, तो 3 ऐड करने के लिए पहले वो 1 + 1 होगा, 7 पे जाया, देन +2, 8 पे आया, देन +3 जब होगा तो ये आपका 9 पे रिजल्ट आएगा। हमेशा याद रखना जब भी हमें कोई पॉजिटिव इंटीजर्स ऐड करने एडिशन परफॉर्म होना है तो हमेशा हमारा राइट साइड ट्रैवल होगा, राइट? फॉर एग्जांपल हम एक एग्जांपल से सीखते हैं, 2 + 3, ये हमारी नंबर लाइन है, राइट? यहाँ पे कहीं 0 लिखा है, this is 1, this is 2, 3, 4, 5, 6 and so on, okay? यहाँ पे आगे लिखते जाएंगे numbers. Now let's see, हम अभी 2 पर हैं. पहला number देखो, कौन सा लिखा है? 2. तो हमने यहाँ पे 2 पे 2 को mark कर दिया है. थोड़ा सा tap कर देते हैं. Okay, अब हमें +3 perform होना है, add करना है 3. 3 डिजिट ऐड करनी है, तो पहले 1 डिजिट ऐड हुई, देन 2 डिजिट ऐड हुई, देन 3, तो ये हम कहाँ पे पहुंच गए? नंबर 5 पे, तो इसका रिजल्ट क्या आया? 5. समझ में आया? ऐसे ही जब -6 होगा, -6 में जब 3 ऐड हो रहा है, तो -6 आपका कहीं यहाँ पर आता है नेगेटिव नंबर, इसमें जब 3 ऐड होगा, तो जब 3 ऐड होगा तो हमें किस साइड मूव होना है? राइट साइड मूव होना है, तो 3 ऐड करने के लिए पहले वो 1 ट्रैवल करेगा, देन 2, और जब 3 पे वो ट्रैवल करेगा तो वो कहाँ पहुँचा? -3 पे। समझ में आया? नाउ लेट्स सी, जब हमें एक नेगेटिव इंटीजर को ऐड करना है, चाहे वो पॉजिटिव नंबर हो चाहे वो नेगेटिव नंबर हो, उसमें अगर हमें नेगेटिव इंटीजर अगर ऐड करना होता है तो वी ऑलवेज गो टू द लेफ्ट साइड, ये याद रखना। अब लेफ्ट साइड क्यों? आपने तो कहा था जब भी हम ऐड कर रहे हैं वो राइट साइड होगा, हमने तो ऐसे ही कहा था, बट बेटा देखो जब कोई भी नंबर होता है, 6 यहाँ पे लिखा हुआ है, ऐड कर रहे हैं एक नेगेटिव नंबर, राइट? कोई भी नेगेटिव नंबर जब ऐड कर रहे हैं, तो मैंने आपको कहा था जब ब्रैकेट से बाहर कोई नंबर आता है तो उसमें साइंस चेंज होते हैं, प्लस माइनस देखा जाएगा तो कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म होता है? प्लस माइनस मेक -3, राइट? दोनों अगर ऑपरेशन देखेंगे तो कोई एक ही ऑपरेशन परफॉर्म होना होगा ना, तो उसमें जब हम ऑपरेशन रूल लगाते हैं तो प्लस माइनस मेक माइनस, तो माइनस जब भी करना हो तब हम हमेशा लेफ्ट साइड की तरफ जाते हैं। समझ में आया? नाउ -6 + -3, -6 हमारा यहाँ लिखा हुआ है नंबर लाइन पे, अब हमें लेफ्ट साइड जब ट्रैवल होंगे तो पहले वो फर्स्ट जाएगा, देन सेकेंड एंड देन थर्ड, जब वो ऐड होगा माइनस डायरेक्शन में,
तो हमारा क्या रिजल्ट आया? माइनस 9। डन। ओके, अब हम अपने आप से करते हैं एक क्वेश्चन। फॉर एग्जाम्पल, हमारा यहाँ पे लिखा हुआ है 2 प्लस माइनस 4। आपके हिसाब से आंसर क्या आना चाहिए? लेट्स डू इट। 2 प्लस माइनस ऑपरेशन में माइनस हमने पढ़ा है अभी, देन हमारा क्या आया 4। इसका आंसर हमारा क्या आएगा? 2 आएगा, 2 या फिर माइनस 2। अभी हमने साइन रूल में पढ़ा था, अगर प्लस है यहाँ पे और यहाँ पे माइनस है तो हम बड़े नंबर्स की आगे डिजिट देखेंगे, कौन सा साइन लिखा है उस बड़े नंबर के आगे, दैट इज माइनस। तो वही साइन आएगा उसके नंबर के आगे, रिजल्ट के आगे भी, राइट? अब हम देखते हैं नंबर लाइन पे हम कैसे करेंगे। अगर हमें देखना है, ये हमारा 0 है, दिस इज 1 माइनस 1, दिस इज माइनस 2, दिस इज माइनस 3, दिस इज माइनस 4, 1, 2, 3, 4। इससे आगे नहीं बढ़ते, अभी हमें यहीं तक ही डिजिट्स का काम है। अभी हमारा क्वेश्चन पहले स्टार्टिंग डिजिट क्या है? दैट इज 2। तो 2 को मार्क कर दो बेटा, 2 को हमने मार्क कर दिया। अब हमें कितना मूव होना है? माइनस 4। लेकिन एडिशन है और नेगेटिव एडिशन है, तो नेगेटिव जब नंबर ऐड हो रहा होता है तो हमें लेफ्ट साइड को मूव करते हैं हम, राइट? तो जब 2 पे लिखा है तो पहले वो 1 पे ट्रैवल होगा, देन 2 पे ट्रैवल होगा, देन 3 पे ट्रैवल होगा, एंड देन जब वो माइनस 4 ट्रैवल करते हुए आएगा, ऐड करते हुए, तो हमारा आंसर क्या आया? माइनस 2। ऐसे हम नंबर लाइंस पे कैलकुलेशन परफॉर्म करते हैं। बट आपको तो मैंने तरीका वैसे ही बता दिया, ऑपरेशन रूल एंड साइन रूल, या आप हमेशा ऑपरेशन रूल एंड साइन रूल याद रखना। ओके, नाउ मूविंग टुवर्ड्स, इफ वी सब्ट्रैक्ट अ पॉजिटिव नंबर, अगर हम पॉजिटिव नंबर सब्ट्रैक्ट करते हैं, फॉर एग्जांपल 6 माइनस 4, तो हमारे कौन सा हो रहा है? पहले तो देखो साइन कौन सा है, नेगेटिव साइन है, माइनस हो रहा है, तो हमें लेफ्ट साइड पे, जब भी माइनस हो हमें लेफ्ट साइड पे मूव करना है, जब ऐड हो तो पॉजिटिव डायरेक्शन में मूव करना है, टुवर्ड्स राइट साइड, राइट? तो इसका आंसर क्या आएगा? 2। अब हम अगर देखें हमारा यहाँ पे, तो ये एक नंबर लाइन है, राइट? 0 1 2 3 4 5 6, पहली डिजिट जो लिखी है उतना हमने बना लिया। लेट्स मार्क इट, ये हमने 6, यहाँ से हमें स्टार्ट करना है तो हमने मार्क कर दिया अपनी स्टार्टिंग पोजीशन, राइट? अब हमें टूवर्ड्स लेफ्ट साइड जाना है क्योंकि सब्ट्रैक्शन परफॉर्म हो रहा है, तो कितना मूव करना है? 4 टाइम्स। फर्स्ट टाइम मूव किया, देन सेकंड टाइम, देन थर्ड टाइम, एंड फोर्थ टाइम पे जब हम आए तो हम पहुंच गए 2 पे। समझ में आया? नाउ लेट्स सी द एग्जांपल, माइनस 4 माइनस 3। जब पोजीशन माइनस 4 पे है, यहाँ पे, तो माइनस 4 हमारा स्टार्टिंग पोजीशन है, हमें जाना है लेफ्ट साइड पे, और माइनस 3 हमें करना है सब्ट्रैक्ट, 3 करना है हमें सब्ट्रैक्ट माइनस 4 से। तो जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हम जाएंगे टूवर्ड्स लेफ्ट साइड, तो 1 टाइम गए, 2 टाइम गए, एंड द थर्ड टाइम वी रीच्ड ऑन माइनस 7, वी गॉट द आंसर। समझ में आया? वेरी नाइस। नाउ लेट्स सी इफ वी सब्ट्रैक्ट द नेगेटिव इंटीजर, जब हम नेगेटिव इंटीजर को सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, अगर हम नॉर्मल कैलकुलेशन के हिसाब से देखें तो 4 में से अगर मैं नेगेटिव इंटीजर को सब्ट्रैक्ट कर रही हूँ, नेगेटिव इंटीजर सपोज इट्स माइनस 1, राइट? नेगेटिव इंटीजर माइनस 1 दिया, और 4 एक पॉजिटिव नंबर है या नेगेटिव नंबर भी ले लो, डजंट मैटर, हमें लेकिन सब्ट्रैक्ट जो करना है वो हमें करना है नेगेटिव इंटीजर को। ओके, अब इसका आंसर अगर देखें, हम बॉड मास के अकॉर्डिंग पहले ब्रैकेट करेंगे सॉल्व, ब्रैकेट से जब ये माइनस बाहर आएगा तो 4 माइनस माइनस वुड बी प्लस, एडिशन परफॉर्म होगा इन दोनों के बीच में, तो हमारा क्या आंसर आया? 5। हम ऐसे भी सॉल्व कर सकते थे, बट अगर हम नंबर लाइन पे सॉल्व करेंगे तो नंबर लाइन पे हमारा कैसे आएगा? 0 1 2 3 4 5। ओके,
अब हम फोर पे हैं अभी और हमें कितना टाइम ऑपरेशन परफॉर्म करना है, कौन सी पोजीशन पे जाना है, हमें जाना है, हमें माइनस वन टाइम हमें ट्रैवल होना है, और लेकिन नेगेटिव साइड पे, नेगेटिव साइड पे हमेशा हमें अगर हमारा नेगेटिव इंटीजर है वो सब्ट्रैक्ट हो रहा है तो इट विल ऑलवेज ट्रैवल टुवर्ड्स द राइट साइड। ये आपको याद रखना है कि राइट साइड पे ट्रैवल होता है जब भी कोई नेगेटिव इंटीजर को हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। तो जब राइट साइड पे कितना टाइम्स करना है, वन टाइम जब हम जाएंगे तो हमारा आंसर आएगा फाइव। नाउ लेट्स सी विद एन एग्जांपल। माइनस एट माइनस माइनस ट्वेल्व, पहले माइनस एट आप देख लो कहाँ पे आपका, ये रहा हमारा माइनस एट। अब हमें ट्वेल्व टाइम्स ट्रैवल होना है लेकिन माइनस हो रहा है और साथ में माइनस साइन, माइनस नेगेटिव इंटीजर एक सब्ट्रैक्ट हो रहा है। तो जब भी नेगेटिव इंटीजर सब्ट्रैक्ट होता है तो वी ऑलवेज गो टूवर्ड्स द राइट साइड। तो हमने पहले फर्स्ट टाइम ट्रैवल किया, देन सेकेंड टाइम, देन थर्ड टाइम, फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन, दिस इज टेन, दिस इज इलेवन एंड दिस इज ट्वेल्व एंड वी रीच टू आर पोजिशन। आया समझ? आपको बस ये पॉइंट्स याद करने हैं। अगर आप मैन्युअली कर रहे हो ऑन द नंबर लाइन तो आपको ये याद करनी पड़ेंगी स्टेटमेंट्स, कब हमें राइट साइड जाना है, कब हमें लेफ्ट साइड जाना है। और अगर आप नंबर लाइन पे नहीं कर रहे तब तो ये मेथड बेस्ट है हमारा, राइट? ओके, द नेक्स्ट इज एडिटिव इनवर्स। द नेक्स्ट इज एडिटिव इनवर्स ऑफ एन इंटीजर। एडिटिव इनवर्स क्या होता है? एडिटिव इनवर्स इज द नेगेटिव ऑफ एनी नंबर, किसी भी नंबर का नेगेटिव, उसके आगे बस आप नेगेटिव कर दो, उसके आगे आप माइनस साइन लगा दो तो वो एडिटिव इनवर्स हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल माइनस टू, अब ये तो ऑलरेडी माइनस में है तो इसको जब हम नेगेटिव इसका देखेंगे, इसका नेगेटिव हमने देखा तो जब वो ब्रैकेट से बाहर आएगा तो माइनस माइनस विल बी प्लस। यहाँ पे आपका काम आया ऑपरेशन साइन रूल, राइट? अब हमें अगर करना है इसका टू का, हमें फाइंड आउट करना है नेगेटिव इनवर्स, तो इसका जब आपने माइनस किया तो दैट विल बी माइनस टू। तो कोई भी नंबर लिखा है बस उसका अपोजिट साइन आपका होता है एडिटिव इनवर्स। अब ये एडिटिव इनवर्स का काम क्या है, व्हाट इज द रोल ऑफ एडिटिव इनवर्स? एडिटिव इनवर्स क्या करता है बेटा, जब भी आप ऐड से याद रखना, कोई भी नंबर ऐड हो रहा है उसके ही अपने नेगेटिव नंबर से, फॉर एग्जांपल टू एक नंबर है उसका नेगेटिव नंबर क्या है, हमें ऐड करना है उसी के नेगेटिव नंबर से, तो उसका नेगेटिव नंबर है माइनस टू। जब हम इन दोनों को ऐड कर रहे हैं तो क्या आया, टू प्लस माइनस इज माइनस टू, फाइनल आंसर मस्ट बी इक्वल टू जीरो। ये आपको हमेशा याद रखना है, जब भी किसी नंबर को ऐड करेंगे उसके एडिटिव इनवर्स के साथ द रिजल्ट विल ऑलवेज बी इक्वल टू जीरो। लेट्स सी एन एग्जांपल। माइनस फाइव इज अ नंबर, उसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा, फाइव। जब इन दोनों को हम ऐड करेंगे तो हमारा रिजल्ट क्या आएगा, जीरो। नाउ द नेक्स्ट नंबर इज 14, द एडिटिव इनवर्स इज माइनस 14, प्लस माइनस मेक्स माइनस, इसका ऑपरेशन जब फाइनल परफॉर्म होगा तो वो माइनस होगा, प्लस माइनस इज माइनस, जब 14 माइनस 14 करेंगे दैट विल कम अप टू जीरो। आया समझ? वेरी नाइस। नाउ यू हैव टू ट्राई दीज क्वेश्चंस एट योर होम। द फर्स्ट पार्ट इज यू हैव टू रिप्रेजेंट 6 एंड माइनस 5 ऑन नंबर लाइन। आप नंबर लाइन में इन दोनों इंटीजर्स को रिप्रेजेंट करो। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाउ कैन वी एक्सप्रेस एन इंटीजर इन डेसिमल फॉर्म। अगर आपने अच्छे से वीडियो पढ़ा है, नाउ यू वुड बी एबल टू आंसर दिस क्वेश्चन कि हमें इंटीजर को डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है, एक्सप्रेस करना है, तो हम कैसे लिख सकते हैं। नाउ यू हैव टू परफॉर्म दीज ऑपरेशन, आपको ऑपरेशन परफॉर्म करने हैं नंबर लाइन पे। 2 प्लस 7 जब ऐड हो रहा हो कोई पॉजिटिव नंबर तो हमें किस साइड मूव होना है, अगर माइनस फोर माइनस माइनस फोर है, कोई भी नेगेटिव नंबर अगर सब्ट्रैक्ट हो रहा है तब हमें किस डायरेक्शन में मूव करना है। ऐसे आपको पूरा एक्शन पूरा नंबर लाइन पे परफॉर्म करना है एंड देन यू हैव टू टेल द आंसर। ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज 0 अ पॉजिटिव नंबर और अ नेगेटिव नंबर।
Next, name the smallest positive integer. Next is, name the largest negative integer. Find the additive inverse of minus 3, 9 and 12. That was all for today. Stay tuned for the next video. Stay safe. Have a nice day. Bye-bye.